नमस्कार दोस्तों, पूनम खाना किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमने बनाए हैं मूंग दाल के पकोड़े, लेकिन हमने यहाँ पर मूंग की दाल को भिगोया नहीं है। तो चलिए झटपट से कैसे बना सकते हैं हम मूंग दाल के पकोड़े, ये हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पर 1 कटोरी मूंग की दाल ले ली है। इसे मैं अच्छे से कपड़े से साफ़ कर लिया है। अब हम सबसे पहले इसे हल्का सा रोस्ट करेंगे। तो 2 मिनट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। चम्मच से चलाते रहेंगे और 2 से 3 मिनट में दोस्तों ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगी। इसमें से खुशबू आने लगेगी। हमें ज़्यादा देर इसे नहीं भूनना है, बस 2 या 3 मिनट ही हमें इसे भूनना है। तो 2 मिनट हो गई है दोस्तों, हमने गैस को बंद कर दिया और ये देखिए हमने इसे निकाल लिया है एक कटोरी में। और अब हम इसे ठंडा होने देंगे। तो हमने यहाँ पर कुछ मसाले लिए हैं। 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच नमक और ये हमने लिया है 1/4 चम्मच अजवाइन, 1 चुटकी हमने यहाँ पर हींग ली है, आधा छोटा चम्मच हमने यहाँ पर लाल मिर्च लिया है। अब हम दाल को और इन सभी मसालों को एक मिक्सर जार में डाल देंगे। हमने दाल को ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद ही हम इसे पीसेंगे। अब दोस्तों हम इसे पीस लेंगे, पाउडर रेडी कर लेंगे। आप इसे हल्का सा दरदरा भी रख सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा मूंग दाल का प्रीमिक्स पाउडर रेडी है। आप इसे स्टोर करके रख सकते हो और जब आपका मन करे तब आप इसको निकाल कर और इसका पेस्ट बनाकर आप भजिए तल सकते हैं। और हमने इसमें सब मसाले भी ऐड कर दिए हैं। तो बस अब हमें इसमें हल्का हल्का पानी, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इसका एक बैटर तैयार करना है। तो अब हम बना रहे हैं इसके पकोड़े। तो पाउडर आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा है। मैं यहाँ पर 3-4 चम्मच रवा डाल रही हूँ इसके अंदर। ये ऑप्शनल है, पर अगर आप डालते हैं तो इससे और भी ज़्यादा क्रिस्पी बन के हमारे पकोड़े रेडी होंगे। तो मैंने यहाँ पर 3-4 चम्मच डाल दिया है रवा और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया इसी पाउडर में। अब हम थोड़ा थोड़ा कर पानी डालेंगे इसमें। तो मूंग की दाल के जो पकोड़े का बैटर होता है वो हल्का सा थिक होता है। अभी ये थोड़ा ज़्यादा ही गाढ़ा है तो हम थोड़ा और पानी डाल देंगे। दोस्तों, मूंग दाल और रवा दोनों ही पानी अब्जॉर्ब करती है, इसलिए हमें इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाल कर रखना होगा ताकि दोनों चीज़ अच्छे से फूल जाए। तो देख सकते हैं हमने इस तरह का बैटर बनाया है। ये थिक की बैटर है अभी, और अभी रेस्ट करने रखेंगे। उसके बाद हमें अच्छे से पता चलेगा कि ये बैटर ठीक है क्या नहीं। तो अभी तो ये ठीक लग रहा है। तो आप इस बैटर से तुरंत भजिए बना सकते हैं, लेकिन मैं इसमें प्याज और हरी मिर्च भी ऐड करूँगी। तो मैंने यहाँ पर ले ली है 2 हरी मिर्च जिसको कट कर लिया है और हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पर मैंने 1 प्याज लिया है, इसे मैंने बारीक चॉप करके डाल रही हूँ मैं इसमें। और अब मैं इसमें डालूँगी खूब सारा हरा धनिया। तो मैंने यहाँ पर 1 कटोरी हरा धनिया ले लिया है। इससे और भी अच्छे भजिए बनकर रेडी होंगी हमारे। तो अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस बैटर को बनाने के लिए दोस्तों मुझे 1 गिलास पानी लग गया था। मैंने इसमें 1 गिलास पानी डाल दिया है। तो अब हम इसे 6 से 7 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो 7 मिनट बाद देखिए दोस्तों, हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। ये इसमें कोई पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। मैंने थोड़ा पानी पहले ही एक्स्ट्रा डाल दिया है, इसलिए ये बिल्कुल ही परफेक्ट बनकर रेडी हो गया है। और अब हम इसके भजिए बना लेते हैं। तो हमने यहाँ पर तेल गरम कर लिया है। तेल को अच्छे से गरम करने के बाद लो फ्लेम कर लिया हमने। और अब हम इसके छोटे छोटे भजिए बनाएंगे। आप चम्मच से भी बना सकते हैं और हाथ से भी बना सकते हैं। तो बहुत ही सावधानी से बनाइए। तो दोस्तों, इस तरह से हम बिना भिगोए दाल को भी हम मूंग की दाल के भजिए बना सकते हैं। तो आप भी झटपट इसे एक बार ज़रूर बना कर देखिए।
या इसके प्रीमिक्स को बनाकर एक डब्बे में स्टोर करके रख लीजिए। आपका जब मन हो तब आप इसे खा सकते हैं। अब हम इसे 2 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे लो फ्लेम पर ही। उसके बाद हम चम्मच से एक बार इसे हिलाएंगे। तो 2 मिनट बाद दोस्तों इसके देखिए तेल में से बबल्स कम हो गए हैं। तो अब हम इसे हिला लेते हैं चम्मच से। तो अब हम इसे 3 से 4 मिनट और अच्छे से फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल जब तक गोल्डन हो जाएंगे 4 से 5 मिनट में। तो हम इन्हें उलट पलट देंगे और इन्हें अच्छे से गोल्डन कर लेंगे। तो अब हमने गैस की फ्लेम को हाई कर दिया है। अब हम 1 मिनट के लिए इन्हें हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। हमने पहले इन्हें लो फ्लेम पर किया था ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाएं, कच्चे ना रहें अंदर से। और अब हम इन्हें हाई फ्लेम पर रख रहे हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा भजिया बनकर रेडी हुआ हमारा। बहुत ही क्रिस्पी है ये और बहुत ही अच्छा कलर भी आ गया है। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। आप डायरेक्ट इन्हें टिश्यू पेपर पे निकाल सकते हैं। मैं इन्हें स्ट्रेनर में निकाल रही हूँ पहले। तो हमने सारे भजिए एक स्ट्रेनर में निकाल दिया। अब हम इनका एक्स्ट्रा तेल निकाल देंगे। तो अब मैं इन्हें टिश्यू पेपर पर रख देती हूँ और बाकी के भजिए भी हम इसी तरह से तलेंगे। तो ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं ये, कितने अच्छे लग रहे हैं ये। और जो हमने हरा धनिया डाला है उससे तो और भी अच्छा टेस्ट हो जाता है इसका। बाकी के भजिए भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए हमने मूंग की दाल के भजिए बना लिए हैं, वो भी बिना दाल भिगोए। और देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं ये, बहुत ही क्रिस्पी है दोस्तों ये। तो आप एक बार इसे ज़रूर बनाइए।